उमेश को बोला, बोले जो खर्चा लेना लेने ना, लेकिन बना दे टेंट। फोन भी नहीं उठा रहा है। इतना गुस्सा हो गया, मतलब राकेश भैया गुस्सा कर दिया उसको, जो बढ़िया टेंट बनाता है। चलो तिरपाल मतलब कम से कम बोर्ड में अंदर ही काम करेंगे। फोन है ना मोबाइल में? फोन नहीं है यार, हम देख मोबाइल पे बात कर ले। वहाँ एक एसी लगवा देना, उसके बाद भी काम करेंगे। नहीं, पूरा फैसिलिटी अब मिलेगा, टेंशन मत। फैसिलिटी मिलेगा, जितना फैसिलिटी देगा उतना काम भी तो निकलेगा। एसी लगा दो तो थोड़ी अपना घर से लगाएगा, वही कमाई के लगा देगा, काम भी तो निकलेगा। एसी में आदमी काम भी करेगा फॉरवर्ड। राकेश भैया को समझा रहे, लेकिन कुछ समझता नहीं। क्या करें, ऊपर से ऑर्डर ही नहीं है तो नीचे वाला क्या करें। नहीं तो नीचे वाला ऑर्डर देगा तब ना जी, हम लोग कैसे बोल रहे हम क्या बोलेंगे, मेरे फैक्ट्री का। अब दाहिना हाथ है ना, दाना हाथ कुछ ऐसा नहीं है। हाँ? आप लोग काम करते हैं, हम भी काम करते हैं। हम समझ रहे हैं, लेकिन हम लोग का पोस्ट बड़ा है ना तेरा। कैसे जी, आप लोग इतना साल से काम कर रहे हैं, मेरा अरे 2 महीना नहीं भैया, हुआ तो है। हम लोग इतना 8-9 साल से काम कर रहे हैं, लेकिन हम लोग का पोस्ट वही का वही है। अब मेरा 2 महीना में इतना बढ़ गया पोस्ट। घंटा। पूछ, तो किसी से पूछना, राकेश से पूछ, इससे पूछ ले। किससे? किसी से क्या तुम नाम पूछ है? लो। अरे वही जो चिड़ू बड़ा। चिड़ू बड़ा से क्या बताएगा पोस्ट बताएगा किसका पोस्ट है। उसको, लेकिन आरती का दुकान में काम करना है बहुत शौक। तो वहाँ फ्री है ना, टेंशन नहीं है वहाँ पर। उस दिन बोल रहा था लड़का खोज भैया बोले, वो तो हमको भेज दीजिए वहाँ। वहाँ टेंशन नहीं। मैंने बात क्या चिड़चिड़ाता, एक्चुअली बताया तुमको, खुल के बता रहा है, वैसे फेंकने वाला आदत नहीं है, सिर्फ गुरुआ का माय का वजह से ठीक है। हाँ, ये बात तो है। मेरे से काहे बहस का- हो गया था एक 1.5 महीना। काहे ला वो घर का भी काम करवाता, लुगा उठाने बोलेगा तो और कुछ बोलने का, उसी में किसी का मूड खराब होगा। ये दुकान चिड़ी बड़ा तो खुद गर्म हो जाता है।